हेलो फ्रेंड्स, रेलवे ने अपना नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। जो ग्रेजुएट लेवल के एग्ज़ाम है एनटीपीसी के, वो 5 तारीख से स्टार्ट है। दोस्तों 20-22 दिन में कैसे एकदम इतनी ज़्यादा तैयारी होगी, वो भी एकदम से नोटिफिकेशन रेलवे ने जारी कर दिया। बहुत ज़्यादा माइंड में प्रेशर है दोस्तों, आप देख सकते हैं। मतलब मेरी जो तैयारी है, जो नोट्स, अब उन्हें क्या नोट्स को ही प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। नोट्स के अलावा और कोई चारा नहीं है। और सिलेबस भी इतना कंप्लीट नहीं हो पाया था, लेकिन ठीक है, आप अब कुछ नहीं कर सकते हैं, लेकिन आप क्या सीधे अपनी तैयारी को फोकस करते हैं और कुछ नहीं। जय हिंद, जय भारत माता।